करते हैं उसमें तो आप साउंड अप डाउन कर सकते हैं, लेकिन आपका जो ऑफिशियल यूट्यूब का है ऐप है उस पर आप साउंड अप डाउन कैसे करेंगे? तो देर किस बात की, शुरू करें इसके वीडियो। और अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल पर क्लिक कीजिए ताकि आप देख सकें लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले। आपको सबसे पहले ना होगा यूट्यूब को ओपन कर लेना। यूट्यूब ओपन करने के बाद आपको फर्स्ट में ही यहाँ पर आ जाता है, देखिए आप ध्यान दीजिए। आप कोई भी वीडियो ओपन करते हैं, हम यही वीडियो ओपन करते हैं। अब कुछ भी वीडियो हमें वीडियो ओपन करते हैं तो ओपन करने से यहाँ पर देखिए वन पर साउंड डाउन होता है और 3 पर साउंड अप होता है। ये देखिए हम 1 पर प्रेस करते हैं तो साउंड डाउन होता है, 1 पर प्रेस करने से साउंड डाउन होता है और 3 पर प्रेस करने से साउंड अप होता है। 1 पर प्रेस करने से साउंड डाउन होता है, साउंड कम